तो ये चल दिया है टूर KVM का, बरेली की तरफ रवाना हुई बस। बेस्ट ऑफ जर्नी बच्चों। बढ़िया, आप सुनाइए। मिले थे, याद है? हाँ, चैनल सब्सक्राइब किया बना आपने? हाँ बिल्कुल। व्हाट्स योर नेम? हाँ, व्हाट्स योर नेम? सारी वीडियो लाइक करता हूँ। व्हाट्स योर नेम? मैं नमन। देख रहे हैं मेरे पीछे गाड़ी की कतार पूरी पीछे तक। तो ये KVM का जा रहा है टूर, और पहली बार बच्चों को हमने ही भेजा है फन सिटी। ये जा रहा है टूर फन सिटी, और लगातार देख रहे हैं आप, ये बस नंबर 6 है। तो 6 बसें करीब है, 1 2 3 4 5 6। तो अभी मैं बच्चों को चेक कर रहा था, तो सुरक्षा का बहुत ध्यान रखा गया है, बहुत अच्छे ढंग से बच्चों को लिया जा रहा है। काफ़ी बड़ा टूर है। आज डेट है, चिल्ड्रन डे है आज, और 14 नवंबर 2022 बच्चों का है आज टूर फन सिटी बरेली का। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, सभी के नाम अनाउंस किए जा रहे हैं और सीरियल वाइज उनको बस में बैठाना है। बच्चों को बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है स्कूल की, और जिसको निर्वाह भी कर रहे हैं बहुत आराम से, और सबके नाम पुकार रहे हैं, और बस नंबर बाकायदा सब जितना स्टाफ जाएगा उनको सबको बैठाने की तैयारी है। तो उनके नाम अनाउंस हो रहे हैं। बहुत सुंदर है फन सिटी बरेली, और ये मौका बार बार नहीं मिलता, इसलिए हमने भी अपने बच्चों को भेजा है आज। एक एक का नाम पढ़ा जा रहा है और उनको अनाउंस करके भेजा जा रहा है बिल्कुल ढंग से, और बच्चों की सीट है, रिजर्व है पहले से ही, तो उन सीटों में बैठाया जा रहा है। ऐसी कोई वो नहीं कि एक के ऊपर एक नहीं बैठ रहा कोई भी। तो 52 सीट की मेरे ख्याल से मुझे बताया गया कि गाड़ी है, जो गाड़ियाँ हैं वो 52 सीट की है। तो काफ़ी अच्छा टूर है, 6 बसें हैं, और बहुत बड़ा हिम्मत का काम है। मैं पूरे ही स्कूल प्रशासन को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ, साधुवाद देता हूँ। एक कतार में बच्चों को बिल्कुल लाइन में डिसिप्लिन के साथ ले जा रहा है। देखिए, फुल डिसिप्लिन में है बच्चे। अंकु अगली बस में बैठ रही, दूसरी बस में बैठेगी वो। तो दोस्तों, ये बच्चों का यादगार टूर हो, ऐसी शुभकामनाएं करता हूँ सब बच्चों के लिए मैं। हैप्पी चिल्ड्रंस डे बच्चों, सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं चिल्ड्रंस डे की। चलो चलो बच्चों, चलो आराम से, चलो चलो आराम से, चलो लाइन में रहना बच्चों, क्यों मेरा हो सब लोग। ऐसे भागा दौड़ी ना करें, चोट लग सकती है बच्चों को, ऐसे नहीं, आराम से भागा दौड़ी मत करो। यहाँ आओ। नहीं करंट है, हाथ से लगेगा। बढ़िया बढ़िया, और सुनाइए। मैंने कहा ध्यान दीजिएगा बच्चों को ले जाए, ध्यान दीजिएगा, आप लोगों के भरोसे भेजा। आज पहली बार, फर्स्ट टाइम जा रही हैं आज। आज तक कभी टूर नहीं किया लोगों ने। फन सिटी एक बार पहले गया था, तो कभी मेरे बच्चे नहीं गए आज तक। भेजते थे हम डर के मारे बेटियों को, आज फर्स्ट टाइम भी जाए। हाँ, अब आप लोग हैं सब, तो मेरे को बिल्कुल आप बेफिक्र रहिए। बस धन्यवाद, थैंक यू। यहाँ देख, अच्छा अच्छा, बेस्ट ऑफ जर्नी बेटा। हेलो अंशु, पहली बार जा रहे ना। अंशंकु को आज से भेजा नहीं हमने, कभी नहीं भेजा। लास्ट टूर है बच्चों का। हाँ, कहते रहे वो, बस ये है कि अब सब बच्चे समझदार हैं, तब डर नहीं है।
40। अंशु बैठ गई है गाड़ी में, टूर के लिए जा रहे बच्चे। 52 सीटर गाड़ी है। और बाय बाय सर व्लॉग में ले लेना। हाँ ठीक, ये देखिए तो बहुत अच्छा टूर जा रहा है बच्चों का। हाँ, बेस्ट ऑफ जर्नी बच्चों, सब लोग खुश रहो, सुरक्षित आओ, सुरक्षित आओ। So whatever is legitimate, follow the rules accordingly. Okay? ना बच्चों का चिंता रहती है ना, मैं कब से ढूंढ रहा हूँ उसको, मैंने कहा अंकु नहीं मिल रही है, तो सब मिल रहे हैं, अंकु नहीं मिल रही मुझे बस में, कहाँ बैठ गई करके 10-15 चक्कर लगा दिए मैंने। पीछे आप देख रहे होंगे तो ये बहुत बड़ा टूर जा रहा है KBM का बरेली, और मैं रेगुलर यहाँ पर सर्चिंग करने में लगा हूँ। अंकु कहाँ गई? अंकिता कहाँ है? अरे अंकिता यहाँ क्यों? आपके लिए ओ, पापा बुला रहे हैं। कब से मैं तेरी चिंता कर रहा हूँ। अब कितने लोग बस में बैठ चुके हैं, सब लोग कुछ बोल रहे हैं कि अंदर ही है अंकु। बेटा सब बस नंबर 5। ठीक है, गो गो। सीट बढ़िया है। ठीक है वो मैंने एक बच्ची से मांगना, वीडियो भी बना दी, बहुत अच्छी है। ठीक है, अपना ध्यान रखना है। और सिस्टर भी बहन मिल जाएगी वहीं देखो। कौन सी बस में थी? दूसरी बस में जा रही और सीट मिली है? वो कौन सी बस में है? वो बस नंबर 5। अच्छा चलो ठीक है, थैंक यू मानसिक शांति मिल जाती है ना। ठीक है, ये बस है तुम्हारी? ये अच्छा, अब वो पूछे मुझसे तो मैं समझ नहीं पाया। ये अंकु ने मुझे इतना दौड़ा दिया है, देखो इस बस में है अंकु, और मैं अंकु करके आगे से हाँ ओके बेटा, शाबाश, चलो बहुत अच्छी बात है। ये अंकिता है हमारी, टूर पे जा रही है आज। ओके ठीक है चिल्ड्रंस, बच्चों सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। मैं अंकिता सनवाल का फादर। ओके, बेस्ट ऑफ जर्नी, बाय बेटा। ठीक है, ओके अंकु सिट, टेक केयर। हाँ बेटा, सब लोग ध्यान रखना। ओके बेटा, सब ब्लॉग में आओगे हमारे, सब्सक्राइब करना। हाँ, लीडर सनवाल ब्लॉग को। अंकल हमें भी दिखाओ। या अंकु बैठी है बस नंबर 5 में, ये बस नंबर 5 अंकु का। बेस्ट ऑफ जर्नी। हाँ योर बस नंबर 5 है। हाँ मैंने नोट किया। ठीक है, अपना आराम से रहना, अभी मिल जाओगे दोनों जने। हाँ बस में। हाँ वन में जाएंगे हम जब नहीं गया। सरदार जी बनाने हैं पकड़ी अपनी बस से। ये पकड़ी बन रही है, देखिए पकड़ी बन रही है, और वही बस में अटका करके। क्या बात है, देखिए ये देखिए, वाह क्या बात है, वाह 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 वाह। बच्चा पगड़ी बांधना सीख रहा। इनको ब्लॉग में डाल देंगे। ये देखिए आप, क्या बात है बच्चों, बजाओ ताली, बन गई पकड़ी। वाह वेरी नाइस। देखिए कैसी गजब की आर्ट है, और कितने इजी वे में फटाफट पकड़ी बच जाती है। वाह, तालियां, थैंक यू वेरी मच। ये देखिए सर पे, ये देखिए पीछे का हिस्सा ऐसे लिया। वाह में था जी, बाल कटे हुए थे, लोग कहते थे कि ये जिंदगी भर बाल नहीं रखेगा, अच्छा ये कटवाता ही रहेगा। अच्छा, लेकिन नहीं, अब लोग देखते हैं, बोला बहुत ज़्यादा चेंज हो गया। अरे बहुत अच्छी बात, नहीं सही बात।
फोन है सर। बाय, हैप्पी जर्नी। और सर ठीक है। हाँ बढ़िया। तो ये चल दिया है टूर KVM का, बरेली की तरफ रवाना हुई बस। बेस्ट ऑफ जर्नी बच्चों, बेस्ट ऑफ जर्नी। बाय बेटा, बेस्ट ऑफ जर्नी दार जी, बेस्ट ऑफ जर्नी, बेस्ट ऑफ जर्नी, बेस्ट ऑफ जर्नी। बाय, बेस्ट ऑफ, नमस्कार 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 नमस्कार, बेस्ट ऑफ जर्नी, बेस्ट ऑफ जर्नी। बाय। एक के बाद एक बसें जाने में लगी हैं। ये फन सिटी तरफ जा रही हैं, बरेली आज टूर है बच्चों का। देखिए और बसें भी आ रही पीछे से। ओ बेस्ट ऑफ जर्नी बच्चों, बेस्ट ऑफ जर्नी, बेस्ट ऑफ जर्नी। बाय। और अब अंकिता की बस है लास्ट, पीछे लगी है, वो निकलेगी यहाँ से। अंशिता की बस जा चुकी है। तो बस नंबर 5 अंकिता की है और बस नंबर 6 अंशु की है, अंशिता की। तो दोनों ही आज बहनें साथ हैं और ये मेरे ख्याल से उनके जीवन का पहला टूर है ज़िंदगी का। तो मैंने भी इजाज़त दे दी, मैंने कहा चलो लास्ट है फेयरवेल उनका। तो ये चिल्ड्रन डे के अवसर पे मैंने भी एक सौगात दी, एक पिता होने का फर्ज निभाया है। और सर नमस्कार। नमस्कार। आप नहीं जा रहे सर? अरे क्यों जी? सीनियर जा रहे हैं। अच्छा अच्छा, आप लोग आप भी जा सकते थे? अरे अच्छा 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 अच्छा, बहुत बढ़िया बढ़िया। और ठीक है, आपका देखते रहते हैं। धन्यवाद। अब तो लाखों सब्सक्राइबर है, अच्छे खासा। तो आप सब लोग नीरज सनवाल ब्लॉग को जरूर प्रमोट कीजिए, उसको चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिएगा। तो ये आखिरी बस नंबर 5 चल दी है अंकिता की। ये अंकु है हमारी। अंकु बाय, बेस्ट ऑफ जर्नी बेटा, बेस्ट ऑफ जर्नी। ये आखिरी बस चल दी। तो करीब 6 बस है, 1 2 3 4 5 6 बसें। आपने देखा तो आज का सफ़र यहीं पर है। कल हम देखेंगे फन सिटी अगले ब्लॉग में, और ये ब्लॉग यहीं पर अभी ख़त्म करता हूँ। बच्चे जा रहे हैं सब इस वक्त, बहुत खुश हैं। आज चिल्ड्रन डे है और मैंने भी अपना फ़र्ज़ अदा किया और आज पहली बार बच्चों को भेजा है मैंने फन सिटी, तो बरेली। ये बहुत बड़ा उनके लिए एक गिफ्ट है मेरी तरफ से। तो चलिए, आप लोगों को ये ब्लॉग पसंद आया होगा। कल हम जरूर मिलेंगे फन सिटी के ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। थैंक यू वेरी मच और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। थैंक यू।